पुरंदर के पत्थरों में हर हर की गूंज थी। अग्नि सम मेघ बरसे भगवी हर बूंद थी। सई माँ के पेट में भवानी का सूत्र था। चंचल प्रचंड मानो मन का रुद्र था। बिजली कड़के मेघ बरसे मरहट्टों के नेत्र तर से देखनी शिवशंकर का रौद्र रूप नेत्र भर के हिंदवी के कोख से एक चिंगारी सुलग झुकी। किले के एक दालन से किलकारी गूंज उठी। शेरनी के पेट से एक बालक ने जन्म लिया। शिवजी ने खुद कांच वसुधा को भेंट दिया। हर घर में उत्सव, हर पत्थरों में उत्सव, हर पर्वत पर उत्सव, सर्वत्र उत्सव। सबसे पहले साया उस पे आदिशक्ति का पड़ा। सामने एक तेजस्वी शक्तिपीठ था खड़ा। जैसे खड़ी माँ काली पैरों में संसार लिए। खड़ी खुद जगदम्बा जिजाऊ का अवतार लिए। फतवा कब का पहुंच चुका शिवाजी राजे तख्ता। पुत्र रत्न देखे बिन बाप कैसे रह सकता। ऐसा कोई शास्त्र नहीं जो घाव का मल समझ सके। ऐसा कोई शास्त्र नहीं जो बाप का दिल समझ सके। बारिश बंद राजे निकले हिंदू रुष के पढ़ने की ओर। जैसे निकले सूर्यदेव रथ पे बैठ करने की ओर। अपना ही अंश देखा आंखें वे शेक रहे। खुद का प्रतिबिंब राजे हाथों में देख रहे। तेजस्वी मुखमंडल माथे पे शिवगंड डोले। घुंघराले बाल जैसे जटा वो भुजंगी खेले। विधि का विधान के ने हरवट को बुला लाया। मंगल शानी ग्रह बृहस्पति ग्रह सारे लेके आया। एक एक ग्रह रखा कुंडली में कर विचार। हरवट के मुख से निकली वाणी कुछ इस प्रकार। रौद्र रूप प्रलयकारी नीलकंठ जटाधारी। ऐसा रत्न उपजा है खुद मनुष्य के वेश में। जैसा कोई साध्य नहीं भूत या भविष्य में। मृत्यु से जिसको भय नहीं, मृत्यु से पहले शय नहीं। किंतु पुराणों की रौद्र जैसे आवता ही आन पड़ी। बालक की कुंडली में ग्रहों की ही जंग छिड़ी। जैसे फंसा रुद्र उनके जो कि उसके थे करीब। रौद्र बन के जना है तो रौद्र सा ही है नसीब। यानी नीति की खेल से शिवनंदन अनजान था। दुनिया से दूर बाल शंभु नादान था। शूर था वो वीर था, अखंड था प्रचंड था। जिस मनुष्य की वीरता को देव को घमंड था। उसी वीर गौरव को कपट का ग्रहण लगा। अपनों से था धोखा उसको जो कि तब वहम लगा। यानी समझ आने तक का भी ना नियति ने वक्त दिया। असमंजस बालक से माँ का दूध छीन लिया। माना की संघर्ष कभी किसी से टला नहीं। पर छीना दूध तब जो उसने माँ तक बोला नहीं। तब प्रांत के एक कुंभी को माँ साहब ने याद किया। एक राजा का वंश किसी प्रजागण को सौंप दिया। अरे यूं ही नहीं कहता कोई राष्ट्र की माता उन्हें था। राष्ट्र का सम्मान करना बखूबी आता उन्हें। धन्य माँ धाराओ जिसने बच्चे को स्तनपान किया। जो रानी उसे ना हुआ उस तख्त का सम्मान किया। तंत्र मंत्र आयुर्वेद कुछ न बचा कई शेष। सारे वेद किए पेश असर न था कोई विशेष। बीमार पड़ी माँ का हाथ हाथ से फिसल रहा। बुरज रहा था फूल जो अभी अभी खिल रहा। सफर के शुरुआत में ही सही माँ ने प्राण त्यागे। जल रहा था फूल उसमें जल रही चिता जो आगे। तभी बढ़ रहे स्वराज्य को किसी कुप्र की नजर लगी। पुरंदर के खातिर कहीं किलो पे मोहर लगी। राजे की जुबा भी फिर भी मिर्जा पे संदेह था। जिस जुबा खातिर वीरों ने तागा अपने देह था। उसने अपने कैद में कोई नूर अमानत रखा। 6 साल के संभाजी को बतौर जमानत रखा। आयु से वीरता का मोल कोई कैसे ही कर पाएगा। खुद राजे को यकीन था ये तो ना घबराएगा। बढ़ रहे आयु के साथ समझदारी बढ़ रही। धारा इस कटार को अब धीरे धीरे चल रही। राजे के नाम फतवा कोई आगरा से आया था। सालगिरह के मौके पे तहजीब से वो लाया था। वो सालगिरह का नहीं होता था या था कोई छुपा फिरे। क्योंकि अंत में लिखा था कोई आलमगीर औरंगजेब। हाँ यही एक नाम सुनकर कापती हर सल्तनत। हाँ यही था जो नाम पहुंचा हिंदवी के दर तलक। हाँ इसे ने तोड़े थे मंदिर कहीं कहीं सिकर नादान था जो तोड़ रहा उसे खुदा का दूजा घर। पर आया शेर हिंद शिवा आया। साता अपना छावा लाया। इंशाअल्लाह नूर देख भगवे का सुरूर देख। दिल्ली के उस तख्त को चीरती वो नजर देख। सुरमे को जलाने वाली आंखों का कहर देख। देख आंखें पाड़ देख। देख पलके झाड़ देख। बादशाह के रास्ते का सबसे बड़ा पहाड़ देख। पर मौका पर से बादशाह की अकल बड़ी कमाल चढ़ी। कटेगा शिवा पर झुकेगा नहीं ये सोच के एक चाल चढ़ी। रिवाजे दरबार के झुकने का हुक्म उठा। ललचारा हर शिकार देकर बंदे शेर का शबर छुटा। क्रोधित राजे तख्त दिल्ली को पीठ दिखा के चल पड़े। संतत पिता को रोकने खातिर नन्हे शंभू दौड़ पड़े। बदतमीजी की सजा कहकर पुत्र पित्र को कैद किया। आगे से न हो सका तो पीठ में खंजर खोप दिया। कैद हुए राजे बेशक पर सोच तो आजाद वही। और उनकी सोच तो कैद के वो जंजीर कहीं मौजूद नहीं। मुगल जादू का परिंदा तोड़ परिंदे कब की उड़ गए। सालगिरह का तोहफा कहकर कुछ पंख अपने छोड़ गए। निकल चुके थे कैद से पर जान अभी ना छूटी थी। खुद की ईर्षा ने सुना था औरंगजेब से रूठी थी। पकड़ लो जिंदा या मुर्दा कापड़ बच कर न जा पाए। सिर उड़ा दो खुद की ही घर खाली हाथ लौटाए। बैरागी का वेश पहन मथुरा में दोनों जा पहुंचे। बालकृष्ण को साथ लिए गोकुल देव वसुदेव गोकुल आ पहुंचे। नन्हे शंभू की पीड़ा देख राजे ने मन में ठान लिया। आगे आता संकट उन्होंने पहले से ही जान लिया। दौड़ रहे वो नन्हे पैर मथुरा में ही डूब गए। आगे दौड़ते राजे मुड़मुड़ संभाजी को देख रहे। अरे क्षत्रियों का शिरोमणि किसी ब्राह्मण के घर पल रहा। नियति ने रची विपरीत दिशा में समय का पहिया चल रहा। व्याकुल हो रहे बाप ने और एक पत्थर दिल पे रख दिया। जीवित रखने वश बाल शंभू को मृत घोषित कर दिया। वो सब कुछ नियति कर रही जो जो नियति से साध्य हुआ। मथुरा में जीवित संभाजी का राजगढ़ पे श्राद्ध हुआ।
पर वो रुद्र क्या जो मृत्यु से हर रोज ना आके भिड़ जाए, रुद्र वही जिसे देख खुद मृत्यु पंछी भक्ति उड़ जाए। ब्राह्मण के घर पलते शंभू, ब्राह्मण की बोली सीख रहे, शस्त्रधारी को शास्त्र सीखते अचंभित ब्राह्मण देख रहे। भाषाओं में राजविराज संस्कृत की दीक्षा शुरू हुई, भविष्य के एक राज कवि की मथुरा में शिक्षा शुरू हुई। लौटे शंभू मथुरा से घर, पर वो शंभू अब नादान न थे, अच्छे बुरे के भेद को अब भली भांति से जान चुके। संघर्ष के उनके माला का पाढ़ाव पहला ढल चुका, तख्त का युवराज चलो जैसे वे संभल चुका। शस्त्रों की ओम शास्त्रों की रीति रिवाज, वस्त्रों की कटार ढाल, अश्वचाल भाला तीर गधा विशार, एक एक करके राजे अदब सारे शिकार है, हर एक चुनौती को आको शंभू राजे दिखा रहे। देख यू दोनों को साथ, तख्त दिल्ली का रहा, अब भगवे का साम्राज्य अपनी बढ़ती सीमा नाप रहा। ऐसे हो शिकारी तो शिकार लड़खड़ाएगा, देख यू दोनों को सर ऋतु डगमगाएगा। निसंदेह शंभू हिंद तख्त को चलाएगा, शेर का छावा है वो शेर ही कहलाएगा। तभी उत्तर से आए गागा भट्ट ने सबकी दिल की बात कही, वो बात सुनकर सबने माना इससे बड़े सौगात नहीं। सकल गुल मंडित सिया विराजित, राजा का दे दो छत्र हमें, दे दो एक सिंहासन हक्का, जिस पर युगों तक नेत्र थमे। ओ ब्राह्मण के राजा तुम, वो हरिजन हरिजन के राजा तुम, अंबर से लेकर धरती तक, वायु से लेकर अवनी तक, उत्तर से लेकर दक्षिण तक, पूर्व से लेकर पश्चिम तक। तुम्ही भूपति तुम्ही बुद्ध हो, तुम्ही सुमति तुम्ही शुद्ध हो, हिंदू धर्म की शीर शिखर पर हमें आपका नाम चाहिए। साधु संत की इस धरती को पुरुषोत्तम श्री राम चाहिए। ढोल नगाड़े मंत्र जाप से राय गढ़ता गुंज रहा, अंबर में तपता सूरज वो था गर्व से आंखें मूंद रहा। विराजे जिस पे हिंदू भूपति, उस सिंहासन के भाग खुले, छत्रपति को देख सबके हर्ष विलासी शीश डोले। उसी एक संजियासन पे संभाजी विराजे थे, वो शंभू अब शंभू ना थे, युवराज संभाजी राजे थे। अदब भरे युवराज को एक छुपी नजर थी देख रही, वही नजर जो बस नजरों से पुष्प पंखुड़ी देख रही थी ऐसे जैसे राधा देखे गिरदत्त को, जैसे देखे पार्वती मैया अपने ही शिव शंकर को। यशु माही थी पवित्र आंखें शंभू राजे पे पकड़ गई, पति प्रेम की अमृत वर्षा उन नेत्रों से ही पकड़ गई। सिया विराजित तो देख दो भाव के आते बेरही, गर्वित हर्षित नजरों से थी रिजाऊ थी कुछ के रही। किंतु विराज हुए शंभू को देख एक रूह थी जो जल रही, जले जैसे जंगल की आग जो हर एक जीव निगल रही। पुत्र प्रेम के अंधकार व सौतेला शंभू दफन हुआ, महारानी सोयरा का आंचल शंभू खातिर कफन हुआ। रुद्र की दूजी अग्नि परीक्षा इसी मोड़ से शुरू हुई, शंभू गाथा की इस पन्ने से हुई कथा एक शुरू में। जय शंभू राजे।